हेलो फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं। फूड विथ गीता की चैनल की ओर से आप सभी को नमस्ते। आज मैं मकई की पकोड़े बनाकर दिखाऊंगी। इसके लिए पहले ताज़े मकई ले लिए हैं और इसे छील लेंगे अच्छे से। देखिए, इस तरीके से सारा छिलका निकाल लेंगे। के सारा छील लिए हैं और इसका दाना को अच्छे से निकाल कर अब मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे हम। देखिए, सारा डाल देते हैं पहले अच्छा से। इसे फ्रेश धो लेते हैं अच्छा से। धोने के बाद ही मिक्सी में पीसना है। सारा जार में डाल दिए हैं और इसे पीस लेंगे। अब हम पीस लिए हैं, इसे एक कटोरा में निकाल लेंगे सारा। और इसमें कटी हुई प्याज और हरी मिर्च कटी हुई डाल देंगे। इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे, हल्दी पाउडर, लहसुन की पेस्ट, खड़ा जीरा डाल देंगे। और इसे मिला लेंगे। अब इसमें आलू बॉईल किया हुआ 4-5 पीस आलू डाल देंगे और इस तरीके से मिला लेंगे। आपको तीखा खाना है तो और भी हरी मिर्च या मसाला डाल सकते हैं। पानी देने वाले पापा को एक गिलास इसी में सारा मिला लिए अच्छे से। कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए पहले ही चढ़ा दिए हैं। तेल गर्म हो गया है हमारा। अब इसमें एक एक करके सारे पकौड़े डालेंगे इस तरीके से। बहुत ही अच्छे क्रिस्पी और कुरकुरे बनते हैं। बेसन के पकोड़े से भी ज़्यादा स्वादिष्ट बने थे। आप एक बार मकई के पकोड़े खाएंगे तो बेसन के पकोड़े खाने भूल जाएंगे, इतने टेस्टी और क्रिस्पी बनी है। देखिए, सारा डाल दिए हैं। अब एक एक करके सारा पलट देंगे। एक साइड पक गया है। देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं। अब हम पलट देंगे। देखिए, पक गए हैं एक तरफ इस तरीके से। पक गए हैं। देखिए, अब पकौड़ा हम निकाल लेंगे अपना। ऐसे प्लेट में आप सभी को सर्व करके दिखाते हैं। देखिए, कितने सुंदर लग रहे हैं। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर भी ज़रूर करें।